Good morning students, this is your English class. Today I will teach you sounds of vowel E. Okay students, E. E vowel है एक. Vowels कितने होते हैं? 5. A, E, I, O, U. अब हमने A vowel लास्ट कर लिया था और today we teach E vowel. Okay, so let's start our class. ई डी. बेटा आपको सबसे पहले ई का साउंड पता होना चाहिए. ई का साउंड होता है ए और उसके साथ डी ड. तो ये क्या बन जाएगा? एड. हमें एकदम से फ्लुएंट, एकदम जल्दी से बोलना है तो हमारा साउंड एकदम क्लियर निकलेगा. एड. बी ई डी बेड. एल ई डी लेड. आर ई डी रेड. टी ई डी टेड. WED वेड. ओके, नेक्स्ट ई एल. ए एल. तो क्या बन गया साउंड? एल. एकदम फास्ट जल्दी से बोलना आपको. एल. बी ई एल डबल एल बेल. WELL बेल. सी ई डबल एल सेल. टी ई डबल एल टेल. F E double L fell. Next E G leg. E double G egg. P E G peg. P E G peg. K E G keg. Next E N. A N. तो क्या बना मिलके साउंड? N. D E N den. HEN hen. PEN pen. TEN ten. MEN men. Okay students, now you understand very well how to read vowel sound E words. Okay students, thank you.